हाय वंस अगेन आई एम अनिल कुमार यादव और आप देख रहे हैं चैनल कैन आई हेल्प यू ऑनलाइन.com। आज मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से यह बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर की स्पीड बढ़ाने के लिए अपने कंप्यूटर में सॉलिड स्टेट ड्राइव का को कैसे इंस्टॉल करेंगे। सॉलिड स्टेट ड्राइव का मतलब होता है एसएसडी। तो आप किसी भी कंपनी का एसएसडी परचेस करके आप अपने कंप्यूटर में उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जैसा कि कई सारे कंपनियों के एसएसडी मार्केट में उपलब्ध है, जैसा कि हो गया इंटेल का, हो गया किंगस्टन, पीएनवाई, सैमसंग इत्यादि। और इसके अलावा मैं आपको अपने कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड कैसे इंस्टॉल करते हैं वह भी बताऊंगा, क्योंकि अगर आप छोटी मोटी वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उसके लिए ग्राफिक कार्ड की आवश्यकता होती है। तो आप अपने कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड और एसएसडी इंस्टॉल करने का जो यह वीडियो है यह देखते रहिए शुरू से अंत तक। तो सबसे पहले तो क्या कीजिए, आप एसएसडी इंस्टॉल करने के लिए आप अपना जो भी आपके कंप्यूटर का सीपीयू है आप उसे मॉनिटर से अनप्लग कर दीजिए और उसे निकाल कर बाहर रख लीजिए। ये देखिए मेरा लिनोवो का ब्रांडेड सीपीयू है। मैं इसमें एसएसडी कैसे इंस्टॉल करूंगा वो आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो क्या कीजिए, आप अपने कैबिनेट का जो बॉक्स है उसे ओपन कर लीजिए बड़ी ही सावधानी पूर्वक। ये देखिए इस बॉक्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि एसएसडी हम फिट करेंगे। तो ये एसएसडी फिट करने के लिए आपको एक सॉकेट की आवश्यकता होगी जिसमें हम एसएसडी को फिट करेंगे। तो वह आपको अलग से किसी भी कंप्यूटर शॉप में या अमेजोन या ईबे या फ्लिपकार्ट की साइट पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा 200 से 250 तक। और यह उसका साटा केबल है, इसे हम एसएसडी से कनेक्ट करेंगे। तो इसे हम बगल में रख देंगे कि आपको यही केबल उसमें कनेक्ट करना है। और यह उसका एसएमपीएस है सीपीयू का। और यह लिनोवो की ब्रांडेड मशीन है। तो ये देखिए यह वो स्लॉट है जो आपको अलग से परचेस करना होगा, यह आपको एसएसडी के साथ नहीं मिलेगा। तो फिर आप क्या कीजिए, जो भी आपका एसएसडी है, तो जैसा कि मैं अपने कंप्यूटर में पीएनवाई की एसएसडी इंस्टॉल कर रहा हूँ 120 जीबी की, इससे आपका कंप्यूटर काफी 20 गुना तक तेज हो जाएगा जो भी आपकी नॉर्मल हार्ड डिस्क है। तो क्या करेंगे, हम उसे इसमें फिट कर देंगे स्क्रू की मदद से। ये देखिए किस प्रकार से आपको करना है वो भी आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर हम इसे यहाँ पर स्क्रू लगाकर अच्छी तरह से फिट कर लेंगे। ऐसा फिट करेंगे कि यह कभी गिरे ना, नहीं तो फिर क्या होगा, आप अगर इसे अच्छे से फिट नहीं करेंगे तो यह कभी भी गिर सकता है आपके कैबिनेट में और आपके मदरबोर्ड को नुकसान पहुंचा सकता है। तो यहाँ पर 4 स्क्रू की मदद से हम उसे फिट करेंगे। ये देखिए ये हमारा चौथा स्क्रू है। तो हम इसे यहाँ पर उसे कैसे फिट करेंगे वो आप देख लीजिए अच्छे से। और आपको यह अच्छी तरीके से फिट करना है, न कि आपने उसे ढीला ढाला फिट कर दिया। ये पूरी तरह से फिट होने के बाद ये आपके स्लॉट में जो भी है पूरी तरह से फिट बैठ गया है। अब आप क्या कीजिए, जो ये स्लॉट है आप उसमें
फिट कर दीजिए। और यहाँ पर आपको 2 स्क्रू दिखेंगे, आप देख लीजिए। और आपको उसमें अच्छी तरह से यहाँ पर भी आपको उसकी फिटिंग करनी है। आप यह नजदीक से देख लीजिए। ये देखिए। और यह एसएसडी फिट करने के बाद आपका जो विंडोज है 7 है, 9 है, नहीं सॉरी, आपका जो विंडोज है 7 है, 8 है या 8.1 है या विंडो 10 है, तो आप उसको जो भी आपका विंडोज है वो आप एसएसडी में इंस्टॉल कीजिए। और अदर जो भी आपके डेटा है वो आप अपने नॉर्मल हार्ड डिस्क में सेव कीजिए, जो कि उसके बगल में लगी हुई है 1 TB की हार्ड डिस्क। ये देखिए, ये पूरी तरह से एसएसडी फिट हो गई है आपके सीपीयू बॉक्स में, आपके कैबिनेट बॉक्स में। और ये जो साटा के केबल है आप उसे उसमें लगा दीजिए अच्छे से। तो आपने इससे यह सीखा कि आप अपने कंप्यूटर के कैबिनेट में आप नया एसएसडी अपने कंप्यूटर की स्पीड बढ़ाने के लिए कैसे फिट करेंगे। और आप सभी अपने जो केबल्स है वो देख लीजिए, कहीं लूज तो नहीं हो गए, लूज कनेक्शन तो नहीं है। अब मैं आपको इसके बाद सिखाऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड कैसे इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो फिर आपको ग्राफिक कार्ड की आवश्यकता होती है। तो मैं आपको यह नॉर्मली जोटेक का 2 GB का ग्राफिक कार्ड है 610 सीरीज का, तो फिर इसे हम कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो आप देखेंगे कि यह काफी दिखने में भी सुंदर है ग्राफिक कार्ड जोटेक का। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यह VGA केबल, यहाँ पर आप VGA केबल लगा सकते हैं। ये DVI पोर्ट है। और यहाँ पर क्या, जो भी आपके कैबिनेट के पीछे जो बॉक्स बना हुआ है उसमें आप क्या कीजिए, अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप उसे ओपन कर लीजिए। और वह ओपन करने के बाद जो यहाँ पर 4 स्लॉट आपको दिख रहे हैं, उसमें से आपका जो ग्राफिक कार्ड का जो स्लॉट है उसके सामने का जो सॉकेट है, सॉरी बॉक्स है, वह आप उसे ओपन कर दीजिए अच्छे से। आप उसे बड़ी ही सावधानी पूर्वक कीजिए कि आपके मदरबोर्ड पर कहीं की किसी भी प्रकार का कोई स्क्रैच ना हो, नहीं तो आपका मदरबोर्ड खराब हो सकता है। ये देखिए, आप उसे आसानी से जो ये पट्टी है आप उसे निकाल लीजिए। ये पट्टी निकालने के बाद आप देखेंगे कि ग्राफिक कार्ड का जो स्लॉट है उसके सामने की जो पट्टी है वह पूरी तरह से निकल गई है। और आप क्या कीजिए, आपका जो ग्राफिक कार्ड है आप उसे बड़ी ही सावधानी पूर्वक उस स्लॉट में प्लेस कर दीजिए, कुछ इस प्रकार से। आप उसे हल्के हाथ से प्रेस कीजिए, ज्यादा जोर से प्रेस मत कीजिए उसे। इस तरह से प्रेस कीजिए कि वह पूरी तरह से अच्छे से बैठ जाए उसमें। ये आपको बड़ी ही सावधानी पूर्वक करना है। ये देखिए, यह उसमें फिट बैठ गया है। अब उसके बाद जहां से आपने वह पट्टी निकाली थी आप उसे फिर से क्लोज कर दीजिए वहां पर। यहाँ पर आप उसे क्लोज कर दीजिए तो वो ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा, वो कभी निकलेगा नहीं। और यहाँ पर आप स्क्रू की मदद से इसे फिट कर दीजिए, तो ये कभी लूज होने का चांस नहीं होगा आपको, कि कभी मतलब वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। और उसके बाद क्या करना है आपको, जब आप ये फिट कर लेंगे तो फिर आपको आपके VGA के केबल को आपके ग्राफिक कार्ड में प्लग इन करना है, न कि आपने जहां पर पहले आपका VGA केबल प्लग इन किया था। तो आप ध्यान रखिए कि आप अपने VGA केबल को
अपने पुरानी जगह से मदरबोर्ड से हटाकर आपके जो ग्राफिक कार्ड है उसमें प्लग कर दीजिए। अब देख लीजिए कहीं पर कोई वायर निकला तो कहीं पर कोई केबल निकल तो नहीं गया है एसएसडी या ग्राफिक कार्ड लगाते समय। तो आप वीजीए केबल निकाल करके ग्राफिक कार्ड से उसे अटैच कर दीजिए। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आप अपना कैबिनेट बड़ी ही सावधानी पूर्वक क्लोज कर दीजिए और आपका उसके बाद में जो भी आपका ओएस है विंडोज आप उसे अपने एसएसडी में इंस्टॉल कर दीजिए। तो जैसा कि मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको यह एसएसडी और ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करने का जो वीडियो है आपके कंप्यूटर में वह कैसे इंस्टॉल करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि हम वीडियो एडिटिंग या गेमिंग के लिए पीसी कैसे असेंबल करेंगे और उसके लिए हमें किन किन हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होगी। तो यह वीडियो आप शुरू से